पानी की सतह पर नरम लहरें खेल रही हैं और इनके दरमियान ये रंग बिरंगी मछलियां सुकून से तैर रही हैं। ऐसा लगता है जैसे कुदरत खुद हमें सुकून का सबक दे रही हो। ये परिंदे जो बेफिक्री से पानी पर झुके हैं, जैसे वक्त की कैद से आज़ाद, बस लम्हे की खूबसूरती में खोए हुए हैं। उनकी हर हरकत कुदरत के तवाज़ुन और हम आहंगी की निशानी है। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।